हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छा हूँ और आपका नया ब्लॉग में सबका स्वागत है। तो दोस्तों मैं अभी जा रहा हूँ सिकर कुछ ज़रूरी काम है इसलिए जाना पड़ रहा है। और अभी हो रही है बरसात की थोड़ी थोड़ी छांटें आ रही है। और ये देखो दोस्तों, सड़क बरसात के कारण कितनी ख़राब हो चुकी है। मैंने थोड़ा सा वीडियो बनाया है, वो भी देख लेना। और सड़क को नहीं सुधारा जा रहा है, इससे आम लोगों को बहुत परेशानी हो रही है। इसलिए बरसात से इतनी ख़राब नहीं हुई है, जो ट्रक आते हैं डंपर उनसे हुई है। और हमारे घर की तरफ जाने वाली सड़क है उसकी सारी की ऐसी तैसी करके मिल दी है। आना जाना में भी परेशान हो रहे हैं लोग। और मैंने उसका छोटा सा वीडियो शूट किया, वो भी देख लेना। वो ठीक है, तो चलते हैं। अभी बरसात आ रही है, थोड़ा लेट होंगे, बस निकल जाएगी। और मेरे पीछे थोड़ी बरसात आनी शुरू हो गई है, इसलिए जल्दी से चलते हैं। और मेरे साथ एक और जा रहा है, वो भी दिखाता हूँ। और सीकर क्यों जा रहे हैं हम, वो भी प्लान बताएंगे, पर अभी नहीं, थोड़े दिन बाद, 10-15 दिन बाद। ठीक है।